नमस्कार मित्रों, मैं ओम त्यागी, आपका होस्ट अपने YouTube चैनल ओम त्यागी ऑटोमोटिव पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, ये है रिनोल्ट डस्टर। तो इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं आपको बता देता हूं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है कि इसके अंदर मिस फायरिंग की प्रॉब्लम आ रही है। मिस फायरिंग ऐसी नहीं है कि कभी कभी मिस फायरिंग है, जैसे आप समझ रहे हैं कि भी एकदम लगातार रेस देने के बाद में एकदम ही मिस फायरिंग आ जाती है, पर नहीं, ये इंजन मिसिंग है। कभी कभी रेस नहीं लेती है गाड़ी। कस्टमर की प्रॉब्लम है कि समटाइम कभी कभी ये रेस नहीं लेती है। तो इसी को हम चेक करेंगे, देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है इसकी गाड़ी के अंदर। तो गाइस, ये देखिए, मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है इसके अंदर। अभी देखिए, अभी ये बिल्कुल ठीक से वर्क कर रही है। अभी हम इसको लेके चलेंगे। जैसे ही हम इसको रेस पे लेंगे, जैसी स्पीड पाएगी तो ये क्या होगा कि एकदम से दब जाएगी। अभी आपको मैं दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। देखिए, अभी ये बिल्कुल ठीक चल रही है और चलने के बाद में जैसे ही इसको रेस देंगे, अभी देखिए, अभी प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी इसके अंदर। ये देखिए, जैसे ही इसके अंदर रेस दी और देखिए, ये बिल्कुल दब गई है। अब एकदम से बिल्कुल लो हो गई है, एकदम से पिकअप नहीं है इसके अंदर। तो ये इसके अंदर प्रॉब्लम है। तो देखते हैं चल के कि क्या इसके अंदर हो सकता है, क्या इसके अंदर डायग्नोस करना पड़ेगा। तो अभी हम चेक कराते हैं। तो गाइस, इसके अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसके अंदर चेक लाइट देखिए आ रही है। स्टार्ट करने के बाद में एक तो मिस फायरिंग की प्रॉब्लम है इसके अंदर, और इंजन चेक लाइट इसकी आ रही है। तो इसको मुझे 3 चीज़ें चेक करानी पड़ेंगी। एक तो इसकी स्पार्क प्लग है, थ्रोटल बॉडी है और इसका ऑक्सीजन सेंसर है। मुझे तीनों चीज़ों पर डाउट लग रहा है। तो तीनों चीज़ें बारी बारी से खोल के चेक करेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस, अभी हम खोल रहे हैं इसकी थ्रोटल बॉडी। तो थ्रोटल बॉडी खोलने के बाद चेक करेंगे कि थ्रोटल बॉडी के अंदर कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। तो अभी थ्रोटल बॉडी खोलने का काम चल रहा है इसका। तो ये थ्रोटल बॉडी का ओपनिंग हो रही है। थ्रोटल बॉडी ओपनिंग करने के बाद में इसके स्पार्क प्लग चेक करेंगे। तो इसको खोल लेते हैं हम इसको। इसके लिए इसका मैनिफोल्ड जो है वो ओपन करना पड़ेगा हमें। तो मैनिफोल्ड ओपन हो रहा है इसका। ये है, देखिए, डस्टर। तो ये पेट्रोल वर्जन है डस्टर का। तो पेट्रोल वर्जन के अंदर थ्रोटल बॉडी ओपन कर रहे हैं। इंजन मिसफायरिंग की प्रॉब्लम आ रही। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आपको लास्ट तक अगर इस वीडियो को देखेंगे तो आपको पता चलेगा स्टेप बाय स्टेप कैसे इंजन मिसफायरिंग को चेक करा जाता है। इसमें 3 सिम्टम मुझे लग रहे हैं। एक तो थ्रोटल बॉडी, स्पार्क प्लग और आपका ऑक्सीजन सेंसर। तो ऑक्सीजन सेंसर, ये तीनों चीज़ों में मैं चेक करूँगा। खोलने के बाद मैं आपको दिखाऊँगा कि क्या क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है। ये स्पार्क प्लग हैं इसके, तो इनको क्लीन करके लगाते हैं। वैसे तो ये बिल्कुल ठीक लग रहे हैं। गैप वगैरह मैंने एडजस्ट कर लिया है इसका। तो गैप एडजस्ट करने के बाद में इसको, जो इसकी इग्निशन कोयल है, उनको भी चेक कर लेते हैं एक बार। ये इग्निशन कोयल है इसकी गाइस। इसको खोल के मैं क्लीन कर रहा हूँ कि कोई कार्बन तो नहीं है इसके अंदर। तो ये इसको पेट्रोल से वॉश करने के बाद में मैं इसको लगा दूँगा। कभी कभी क्या होता है कि इग्निशन कोयल वैसे तो ठीक करती हैं, पर कभी कभी कार्बन आ जाता है, तो उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो करंट जो है, स्पार्क जो है वो पूरी तरह से स्पार्क प्लग नहीं कर पाता। तो ये मैंने चेक कर लिया है। तो इसको मैंने लगा दिया है। अब थ्रोटल बॉडी जो है वो इसकी एक बार खोल लेते हैं। थ्रोटल बॉडी खोलने का वक्त जो है वो मैं पूरा कर रहा हूँ। ये इग्निशन कोयल जो है वो इसकी फिटमेंट कर रहे हैं हम। फिटमेंट करने के बाद में फिर आपको दिखाता हूँ कि इसकी थ्रोटल बॉडी खोलने, ये इसकी इग्निशन कोयल है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या क्या इसके अंदर प्रॉब्लम है, क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती हैं इस गाड़ी के अंदर। तो ये क्या क्या चीज़ें आपको चेक करनी पड़ेंगी। तो गाइस, आप इसको वीडियो को लास्ट तक देखिए। लास्ट तक देखने के बाद ही आपको पता चल पाएगा कि क्या इसके अंदर एक्चुअल प्रॉब्लम है।
ये डस्टर पेट्रोल वर्जन है, इसको हम चेक कर रहे हैं। गाइस ये थ्रोटल बॉडी है इसकी, तो इस थ्रोटल बॉडी को हम क्लीन कर रहे हैं। इसमें कार्बन था, तो इसको सॉफ्ट कपड़े से इसको आप क्लीन कीजिएगा। देखिए कितना इसके अंदर कार्बन है, और इसमें पेट्रोल से इसको साफ क्लीन कर रहे हैं। क्लीन करने के बाद देखते हैं कि क्या ये प्रॉब्लम ख़त्म होती है इसकी। अच्छी तरह से इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी है ये, तो उसको क्लीन करने के बाद में फिर हम इसको फिटमेंट करेंगे। फिटमेंट करने के बाद में इसकी जो ऑक्सीजन सेंसर है उसको भी खोल के साफ कर चेक करेंगे कि क्या उसके अंदर क्या प्रॉब्लम, कार्बन तो नहीं आ रहा। तो कभी कभी ऐसा होता है कि कार्बन आ जाता है, तो इस पाइप को हमने क्लीन करके लगा दिए हैं। अपनी इग्निशन कोयल भी चेक कर लिया, तो अभी थ्रोटल बॉडी है, इसको क्लीन करने के बाद में इसका फिटमेंट होगा। अभी क्लीन प्रोसेस जो है वो चल रहा है, तो अच्छी तरह से इसको क्लीन कर लीजिएगा। वैसे तो ठीक वर्क कर रही है, तो अच्छे से इसको जो इसकी अंदर के कार्बन है उसको बिल्कुल अच्छी तरह से वॉश करने के बाद में देखिए इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल बॉडी, ये थ्रोटल बॉडी का वर्क जो है वो चल रहा है। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। थोड़ी वीडियो लंबी हो सकती है, वो इस वजह से कि आपको पूरी तरह से पता चले कि क्या क्या इनके अंदर प्रॉब्लम है। ठीक है फ्रेंड, ये मैं पूरी तरह से क्लीन हो चुकी है थ्रोटल बॉडी। अब थ्रोटल बॉडी क्लीन करने के बाद में इसको फिटमेंट कर रहे हैं थ्रोटल बॉडी को। थ्रोटल बॉडी फिटमेंट करने के बाद में इस पर आप ऑक्सीजन सेंसर को भी चेक करेंगे एक बार इसके कि ऑक्सीजन सेंसर में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है। तो अभी थ्रोटल बॉडी को हम फिटमेंट कर रहे हैं। ठीक है, अब देखिए थ्रोटल बॉडी को फिटमेंट। अब इसका ऑक्सीजन सेंसर देखिए, ये ऑक्सीजन सेंसर है इसका, इसको भी खोल के एक बार चेक कर लेते हैं कि इसके अंदर कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। उसको चेक करते हैं। इसका ऑक्सीजन सेंसर है, देखिए ऑक्सीजन सेंसर है इसका, इसको क्लीन कर लेते हैं। तो गाइस इसको क्लीन कर लेते हैं एक बार। क्लीन करने के बाद इसका रोड टेस्ट लेंगे, और मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाया कि क्या इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही थी। तो अब इसका रोड टेस्ट ले रहे हैं हम। तो रोड टेस्ट लेने पर इसकी गाड़ी बिल्कुल फिट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी